हेलो फ्रेंड कौन आपण मोबाइल स्पीकर रो बहुत कम साउंड आसुची किमा साउंड ही जमारो आसुनी स्पीकर रो सो केमी से आपण ए प्रॉब्लम को ठीक करबे आसी फ्री रे मु आपण को बसेबा को चाहूची फ्रेंड जते आपण नवा नवा फोन नैथिले स्पीकर रो सेमिति साउंड आसुचला ठीक सेमिति साउंड आपण को स्पीकर रो सुनिबा को मिलेबो ए फ्री रे मु आपण को मोबाइल रो एमिति किछि हिडन सेटिंग्स बतेबे जहा को कला पर स्पीकर रे जहा भी प्रॉब्लम अछि ठीक हिजबो स्पीकर रो साउंड जो आसुनला आपको स्पीकर साउंड शीघ्र शुणा मिले स्पीकर साउंड बहुत गुणा बढ़ी बूस्ट हो जदि आप जानापी चाहते केमी आप मोबाइल स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक कर नहीं पारे तो निहाती फ्री को शेष पर्यटन देखूँ वीडियो स्टार्ट करने आगर गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय फ्री लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करें पाखे बेल आइकन टिपि ऑल सिलेक्ट करने को जमार भूलें ना आसतु फ्रेंड मुझे आपको जन दूसरी जदि आप मोबाइल स्पीकर साउंड आसुनी कि बहुत कम साउंड शुणा मिलूँ केमी आप प्रॉब्लम को ठीक करेंगे मोबाइल किसी सेटिंग करके तो प्रथम सेटिंग फ्रेंड आपको तीनोटी सेटिंग करार अच्छी प्रथम सेटिंग मोबाइल ये देखिए वॉल्यूम बटन दे थाए कि आप मोबाइल हो पारे ये वॉल्यूम बटन थी तो कौन करेंगे वॉल्यूम बटन ये प्रेस करेंगे प्रेस कलापर तले देखिए 3 लाइन अच्छी ये क्लिक करेंगे जदि ये वॉल्यूम सब कम थो स्पीकर साउंड आसेनी तो कौन करेंगे वॉल्यूम सब फुल करेंगे ठीक अच्छे सब फुल कलापर देखिए स्पीकर साउंड आसो कौन करेंगे वॉल्यूम बटन ये प्रेस करेंगे 3 लाइन क्लिक करेंगे सब वॉल्यूम फुल करने तो स्पीकर साउंड आसो ठीक अच्छे ये सरा प्रथम सेटिंग ये बढ़िया सेकेंड सेटिंग मोबाइल सेटिंग्स ओपन करेंगे स्क्रॉल करके तलक आसवे तले ऑप्शन अच्छे साउंड एंड वाइब्रेशन सिलेक्ट करेंगे यहाँ ये देखिए ऑप्शन अच्छे डू नॉट डिस्टर्ब सिलेक्ट करेंगे तो ये देखिए डू नॉट डिस्टर्ब ये सेटिंग ऑन थी जदि जानते अजाणत सेटिंग को आप ऑन कर मोबाइल साइलेंट मोड रे पड़े से स्पीकर साउंड ही आसेनी कि बहुत कम साउंड स्पीकर ये शुणा मिलता है तो कौन करेंगे डू नॉट डिस्टर्ब ये सेटिंग को निहाती बंद करके रखिए इसे कौन हम स्पीकर प्रॉब्लम ठीक हो स्पीकर ए साउंड शुणा मिले तो दुईटी सेटिंग को निहाती निज मोबाइल करने एवं मुझे गोटे ट्रिक बतई दूसरी जहाँ गलापर स्पीकर साउंड बहुत बूस्ट हो बहुत गुणा बढ़ी कौन करी प्ले स्टोर को आसबि सर्च रे क्लिक करी ये सर्च करने वॉल्यूम बूस्टर सबुठार ऊपर आपको ये एप्लिकेशन देखा मिले तो ये मुझे चेक करके देखे दूसरी 4.3 रेटिंग आप देखिपुर 50 मिलियन अधिक लोक डाउनलोड कर सारी बहुत ट्रस्टेड ऐप प्ले स्टोर आप सेफली डाउनलोड करेंगे जमीक मुझे आगुरी डाउनलोड करी कारण ये एप्लिकेशन मुझे निज मोबाइल यूज करे तो कौन करेंगे ऐप ओपन करी तो ऐप एमती छोट साइज रे ओपन फुल स्क्रीन रे ऐप ओपन हुए ठीक अच्छे सेटिंग्स रे क्लिक करेंगे सेटिंग्स रे क्लिक करेंगे ये ऑप्शन अच्छे मैक्सिमम अलाउड बूस्ट सिलेक्ट करने यहाँ 60% सिलेक्ट करेंगे 60% अधिका करेंगे ना स्पीकर खराब ही पारे मन रखिए 60% करेंगे तापर बेक करेंगे ये देखिए ऑप्शन अच्छे वॉल्यूम ये हूँ आप फोन वॉल्यूम जमी देखिए बढ़ीगला तो आप 100% रखिपारे तले ऑप्शन अच्छे बूस्ट तो ये कौन करेंगे प्रथम 20% रखिए ठीक अच्छे 20% रखला आप निज मोबाइल गोटे म्यूजिक कि भिडियो प्ले करके शुणे स्पीकर जब ठीक साउंड आसूँ ये आग को बढ़ेबार दरकार नहीं 20% ही रखिए जदि आपको लगुच 20% कम साउंड आसूँ स्पीकर कौन करेंगे ये 30% करेंगे ठीक अच्छे डायरेक्ट फुल करेंगे ना स्पीकर खराब ही पारे 30% म्यूजिक प्ले करके शुणे देखिए स्पीकर केमी साउंड आसूँ जदि आपको लगुच 30% कम साउंड आसूँ 40% करने ठीक अच्छे कि डायरेक्ट फुल करेंगे माने टिके टिके बूस्ट करेंगे म्यूजिक प्ले करके शुणे जो परसेंट देखिए स्पीकर ठीक साउंड आसला आगू बढ़ेबार दरकार नहीं जदि आप तीनोटी सेटिंग कर देखिए स्पीकर जहाँ भी प्रॉब्लम था ठीक है सहित स्पीकर साउंड बहुत गुणा पर्यटन बढ़ी जिते आप नुआ नुआ फोन नहीं स्पीकर जमी साउंड शुणा मिलूला ठीक सेमती आप मोबाइल स्पीकर साउंड शुणा मिले जदि आपको फ्री भल लगा फ्री किसी भी जाना मिलला निहाती फ्री लाइक करेंगे शेयर करेंगे जय जगन्नाथ।